हेलो गाइस, आप देख रहे हैं अमन नॉलेज और मैं हूं शाहिद अमन। हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटा को सवाल दबाएं नंबर ताकि आने 1, वाली वीडियो सबसे मनुष्य पहले के आप तक शरीर में पहुंचे। कितने धन्यवाद। नसें होती है? 5 सेकंड का टाइम है। मनुष्य के शरीर में 1,39,000 नसें होती है। इंडिया का पूरा नाम क्या है? इसका सही जवाब है इंडिपेंडेंट नेशनल ऑफ डेमोक्रेटिक इंटीग्रेशन अलायंस। एसबीआई बैंक ने अपनी पहली शाखा कहाँ खोली थी? इसका सही जवाब है चीन में सबसे पहली शाखा खोली थी एसबीआई ने। विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? इसका सही जवाब है T3A। सब्जियों के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? 5 सेकंड का टाइम है। इसका सही जवाब है दूसरा स्थान भारत का है। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही जवाब है 12 जनवरी को राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। पाकिस्तान से युद्ध के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? इसका जवाब मालूम है तो कमेंट में बताएं। इसका सही जवाब है एस राधाकृष्णन। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच खेलने का सामान्य समय कितना होता है? इसका सही जवाब है 70 मिनट मैक्सिमम लगता है। लोहे में जंग लगने का मुख्य कारण क्या होता है? ऑक्सीजन एवं नमी के कारण। कौन सा मंदिर 1000 वर्ष पुराना है? इसका सही जवाब है खजुराहो का मंदिर, जो कि 1000 साल पुराना है। मानव के शरीर में सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल बनाने वाला स्थान कौन सा है? यकृत कोलेस्ट्रॉल बनाने वाला स्थान है। तेल और प्राकृतिक गैस निगम ONGC का मुख्यालय कहाँ है? इसका सही जवाब है देहरादून में मुख्यालय है। दिल्ली सल्तनत की राज्य भाषा पहले क्या थी? इसका सही जवाब है फारसी ज़बान थी। भारत में पहला इस्लामिक बैंक कौन सा खोला गया था? भारत में सबसे पहला इस्लामिक बैंक कोच्चि में खोला गया था। वह कौन सा देश है जहां महिलाओं को वोट देने का प्रथम अधिकार मिला था? न्यूजीलैंड। दोस्तों बता दूं, न्यूजीलैंड एक ऐसा देश है जो औरतों को प्रथम सोने का सिक्का किसने चलाया था? सोने का सिक्का कृष्णाणु ने चलाया था। बिहार राज्य की स्थापना कब हुई थी?
22 मार्च को स्थापना हुई थी। सबसे चमकीला तारा कौन सा होता है? साइरस सबसे चमकीला तारा होता है। रुपये के चिन्ह का आधिकारिक तौर पर कब अपनाया गया था? इसका सही जवाब 2010 को अपनाया गया था। एक शराबी व्यक्ति में किस विटामिन की कमी होती है? इसका आपको जवाब मालूम है तो हमें कमेंट में बताएं। विटामिन सी की कमी होती है एक शराबी व्यक्ति में। स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिकतम तापमान किसका होता है? बकरी का 39 डिग्री का होता है। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? इसका सही जवाब है 1350 ग्राम का मस्तिष्क का वजन होता है। कौन सा विटामिन दूध में नहीं पाया जाता है? विटामिन सी की कमी होती है। दोस्तों, अगर हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। इंद्रधनुष के बीच में कौन सा रंग होता है? सही जवाब हरा रंग होता है इंद्रधनुष के बीच। विश्व तंबाकू दिवस कब मनाया जाता है? सही जवाब 31 मई को तंबाकू दिवस मनाया जाता है। दाढ़ी बनाने तथा आँख नाक कान की जांच करने में किसका प्रयोग किया जाता है? सही जवाब अवतल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है। आम का वानस्पतिक नाम क्या है? सही जवाब मैगीफेरा इंडिका। मानव के शरीर में कितना बाल होता है? लगभग 50 लाख बाल होते हैं। किसान का परम सहायक क्या होता है? किसान का परम सहायक केंचुआ होता है। 1 रुपये पर किसका हस्ताक्षर होता है? वित्त सचिव का जो 1 ही रुपये में साइन कर देता है। सबसे ज्यादा दिन तक जीवित कौन सा पक्षी रहता है? ऑस्ट्रिच जो सबसे ज्यादा जिंदा रहता है। विश्व का सबसे बड़ा फल कौन सा होता है? इसका सही जवाब है कटहल। पंक्तियों का रंग पीला किसके कारण होता है? इसका सही जवाब है कैरोटीन। मनुष्य के शरीर में कितना प्रतिशत जल होता है?
65 से 80% खून जल होता है। ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? शीले और प्रिस्टले ने ऑक्सीजन की खोज की थी। विटामिन का आविष्कार किसने किया था? इसका सही जवाब है फंक ने विटामिन का आविष्कार किया था। पोलियो किससे होता है? इसका सही जवाब है विषाणु से पोलियो होता है। समय का अध्ययन करना किसे कहा जाता है? इसका सही जवाब है होरोलॉजी को समय का अध्ययन कहा जाता है। कौन से गाड़ी में गेट नहीं होता है? ऑटो में एक भी गेट नहीं होती है। कौवा किस देश का राष्ट्रीय पक्षी है? बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अगर इसका जवाब मालूम है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। सही जवाब भूटान।